तो हम लोग स्टार्ट करेंगे कफ। ठीक है, कफ में जो इंडिकेटेड रेमेडीज़ हैं, कॉमनली इंडिकेटेड रेमेडीज़ हैं, वो हम पढ़ेंगे। और इंडिकेटेड रेमेडीज़ का बताने का मतलब ये नहीं होता है कि सिर्फ यही रेमेडीज़ हो सकती हैं। रेमेडी और भी कोई निकल के आ सकती हैं, क्योंकि होम्योपैथी में बहुत ढेर सारी मेडिसिन हैं, अराउंड मोर देन 4000। तो रेमेडी कोई भी निकल के आ सकती है, केस टेकिंग के ऊपर डिपेंड करता है और केस कैसा है, हर केस इंडिविजुअलाइज करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे जो रेमेडीज़ बताने का मतलब ये होता है कि ये कॉमनली इंडिकेटेड होती हैं। अब अकॉर्डिंग टू मैनी क्लासिकल होम्योपैथ, एकोनाइट इज़ द फर्स्ट रेमेडी टू बी यूज्ड स्पेशली इन ड्राई कफ। और कफ कैसे आया? ड्राई कोल्ड वेदर से या चेंजेस से। सडनली अगर मान के चलो कि सडन एकदम कोल्ड वेदर आ गया और एकदम ड्राई है, यहाँ पे डैम्पनेस नहीं मिलेगी। डैम्पनेस की वजह से अगर कफ आ रहा तो एकोनाइट इंडिकेट नहीं होगी। ड्राई होना चाहिए, कोल्ड होना चाहिए। कोल्ड, विंडी, ड्राई स्टॉर्म या एटमॉस्फियर, ठीक है, वहाँ पे एकोनाइट का इंडिकेशन होता है। और इसमें साथ में हमको इसका मेंटल स्टेट मिलना ज़रूरी है। एकोनाइट में एक्सट्रीम रेस्टलेसनेस और एंजाइटी। यहाँ पे रेस्टलेसनेस फिजिकल नहीं होगी, यहाँ पे रेस्टलेसनेस मेंटल होगी। पेशेंट एक्सट्रीम पैनिकी कंडीशन में होगा, एक्सट्रीम फियरफुल कंडीशन में होगा, एक्सट्रीम डेलीरियम स्टेट वाली जो कंडीशन होती उस स्टेट में होगा। क्योंकि इसका मियाज़्म क्या है? एकोनाइट का मियाज़्म जो है एक्यूट है। और फैमिली कौन सी है? रेननकुलेसी। तो रेननकुलेसी फैमिली का सेंसेशन क्या है? रेननकुलेसी फैमिली का सेंसेशन है फियर, फ्राइट, लव। इन तीन चीज़ को लेके इन फैमिली की रेमेडीज एक्सट्रीमली सेंसिटिव होती है। ठीक है, अब पल्साटीला अगर देख लो, इसी फैमिली की है। पल्साटीला लव को लेके सेंसिटिव है, एकोनाइट फियर, फ्राइट को लेके है। और स्टेफिसेग्रिया इसी फैमिली की है, वो किस चीज़ को लेके है? एंगर को लेके। ठीक है, तो एकोनाइट कब इंडिकेट होगी? जब सडनली कोल्ड वेदर आ गया और कोल्ड वेदर के साथ डैम्पनेस नहीं है, ड्राई कोल्ड वेदर है, तो एकोनाइट का इंडिकेशन होगा। यहाँ पे ये किसके सिमिलर हो सकती है? स्पॉन्जिया और हेपरसल्फ के एलिमेंट से। बाकी स्पॉन्जिया हेपरसल्फ का जो कफ का पैटर्न है वो अलग होगा, हमको कफ का पैटर्न भी मैच करना है। एक एलिमेंट्स होता है, एलिमेंट्स का मतलब कहाँ से पैथोलॉजी स्टार्ट हुई है, कहाँ से डिजीज स्टार्ट हुई है। तो हेपरसल्फ, स्पॉन्जिया का अगर हम देखें तो एलिमेंट्स एकोनाइट के सिमिलर है, ड्राई, कोल्ड, विंडी वेदर से। लेकिन अगर पैटर्न का कफ का हम देखेंगे वो अलग है, और मेंटल स्टेट बहुत अलग है। हेपरसल्फ में हमको वायलेंसी मिलती, एकोनाइट में वायलेंसी नहीं मिलेगी। पैनिक, फियर, एक्सट्रीम एंग्जाइटी। हेपरसल्फ में एक्सट्रीम इरिटेबिलिटी, एंगर, वायलेंसी, ये चीज़ मिलेगी। अब हम देखते हैं, इन हिमोप्टाइसिस ब्लड कम्स विद ग्रेट ईज बाय हेमिंग एंड कफिंग, ब्राइट रेड इन लार्ज क्वांटिटीज। और एकोनाइट में जो स्पूटम आएगा वो क्या आएगा? प्रोफ्यूज आएगा और ब्राइट रेड आएगा। हिमोप्टाइसिस प्रोफ्यूज होगी। और यहाँ पे इंस्पिरेशन से एग्रावेशन होगा। एवरी इंस्पिरेशन एग्रावेट्स द कफ। फॉर एग्जाम्पल, पेशेंट ये कहेगा कि हम एक्सपायर कर रहे हैं, मतलब सांस छोड़ने पे हमको कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन हम इनहेल करते हैं तो मेरा कफ एग्रावेट हो जाता है। तो हमको पेशेंट, जब भी कोई पेशेंट आता है तो हमको हर केस के हिसाब से उसके अकॉर्डिंगली पूछना आना चाहिए। पेशेंट से हम पूछेंगे कफ आ रहा है, कफ कैसे बढ़ रहा है, कैसे कम हो रहा है, किस पैटर्न में आ रहा है, ठीक है, किस टाइम आ रहा है, टाइम हो गया, पैटर्न हो गया, मोडेलिटीज़ जानना बहुत ज़रूरी। मतलब इन्हीं पे रेमेडी निकल के आती। फॉर एग्जांपल, कोई पेशेंट ये कह रहा है कि ठीक रात के 1 बजे मेरा कफ आता है, अब इसमें बहुत कम रेमेडी होगी। कोई पेशेंट कह रहा है ठीक रात के 12 बजे मेरा कफ आता है। कोई पेशेंट कह रहा है कि जैसे ही हम स्ट्रेट बैठते हैं मेरे कफ बढ़ जाता है। कोई पेशेंट कह रहा है कि जैसे ही हम हल्का सा सर ऊपर करते हैं, ऊपर देखते हैं, मेरे कफ बढ़ जाता है। तो ये हमको कोई भी अनकॉमन पेक्यूलियर सिम्टम फाइंड करना है, चाहे एक्यूट एलिमेंट हो चाहे क्रोनिक, लेकिन स्पेशली एक्यूट में अगर हमको पेक्यूलियर सिम्टम मिल गया तो केस वहीं से सॉल्व हो जाता है। और क्या है, एकोनाइट में हमको थर्स्ट बहुत सीवियर मिलेगी, अनक्वेंचेबल थर्स्ट मिलेगी। एवरीथिंग टेस्ट बिटर। एकोनाइट में क्या होगा, कफ के साथ सारी चीज़ टेस्ट बिटर लगेगी, लेकिन वाटर नहीं बिटर लगेगा। ये पेक्यूलियर है। मतलब पेशेंट ये कहेगा जब से खांसी आ रही है तो हर चीज़ हमको कड़वी लग रही है, लेकिन पानी नहीं कड़वा लग रहा। और चाइना में सारी चीज़ कड़वी लगती है। चाइना में अगर हम देखें बिटरनेस सारी चीज़ों में, पानी भी कड़वा लगेगा, लेकिन एकोनाइट में पानी कड़वा नहीं लगेगा, सारी चीज़ कड़वी लगेगी। ये स्लाइड डिफरेंस है। एकोनाइट इज मोर क्लोजली एसोसिएटेड विद राइज एंड प्रोग्रेस ऑफ होम्योपैथी देन एनी अदर मेंबर ऑफ मटीरिया मेडिका।
अब यहाँ पे एकोनाइट को मतलब बता रहे हैं कि एकोनाइट बहुत पुरानी मेडिसिन है और बहुत मतलब कह लो कि जो सबसे पहले प्रूव हुई थी, चाइना के बाद शायद एकोनाइट ही हुई थी, तो मतलब बहुत ओल्ड मेडिसिन है होम्योपैथी में। तो अब इसका कन्फर्मेटरी सिम्टम क्या है कि चेस्ट में इसको हॉट फीलिंग लगेगी, कफ के साथ चेस्ट रीजन में हॉट फीलिंग, ये इंपॉर्टेंट हो गया। और कन्फर्मेटरी सिम्टम इसका क्या है, जो हमने मेंटल स्टेट बताया इसका, और एलिमेंट्स जो बताया, और बिटरनेस बताया। और कन्फर्मेटरी सिम्टम क्या है कि लैरिंग सेंसिटिव स्टिचेस थ्रू चेस्ट, लैरिंग्स में सेंसिटिवनेस और लगेगा स्टिचिंग पेन, चेस्ट से होता हुआ लैरिंग्स में स्टिचिंग पेन आएगा। स्टिचिंग का मतलब उस दिन बताया था, कोई चीज़ पियर्स कर रही निकल ली, पियर्स कर रही निकल ली, इस टाइप से। और एक और इम्पॉर्टेंट है, कफ में हमको ऑब्जर्व बहुत करना है। कफ ऐसा एक्यूट केस होता है कफ के, उसमें ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है। ऑब्जर्वेशन तो होम्योपैथिक केस टेकिंग में कंपलसरी होता ही है, लेकिन कुछ केसेस ऐसे होते हैं उनमें एकदम कंपलसरी हो जाता है। ऐसे कफ में पेशेंट से हम जनरली पूछते हैं खांसी किस तरीके से आ रही, क्या आ रही, लेकिन हमको ये देखना है खांसी पेशेंट खांसते समय उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या है। फॉर एग्जांपल पेशेंट खांसते समय मान के चलो अपना सर पकड़ ले रहा है, तो ये रूब्रिक बन जाएगा। अब एक्वानाइट में क्या है, खांसते समय पेशेंट अपना गला पकड़ता है, ठीक है। नेट्रम सल्फ में क्या है, खांसते समय अपना चेस्ट पकड़ता है। नेट्रम सल्फ में लिखा हुआ है कि व्हेन ही कफ्स एज इफ लंग्स विल कोलैप्स और बर्स्ट आउट, मतलब ऐसा लगता है कि लंग्स फट के बाहर निकल जाएगा, ये नेट्रम सल्फ में। एक्वानाइट में वो गला पकड़ता है, खांसते समय पेशेंट गला पकड़ेगा। कैप्सिकम में खांसते समय जॉइंट्स पकड़ेगा। तो ये चीज़ हमको ध्यान रखनी है कि खांसते समय बॉडी लैंग्वेज क्या है और कफ का पैटर्न क्या है। अब रूब्रिक इसके क्या होंगे, एक्वानाइट में एग्रावेशन मिडनाइट के आफ्टर होता है जनरली, ठीक है, इसलिए। और ये एक्यूट की कंडीशन में आ जाती है, क्योंकि रात में अगर एग्रावेशन हो रहा है, मिडनाइट में हो रहा है, तो उस टाइम और पैनिक क्रिएट हो जाएगा फैमिली में कि इतनी रात को कहाँ लेकर जाएं, तो इसलिए एक्वानाइट की कंडीशन और इमरजेंसी वाली होती है। और इन्फ्लेमेशन लंग्स लेफ्ट अपर, ये इंपॉर्टेंट है कि लेफ्ट अपर लंग्स ये ज़्यादा इफेक्ट करता है। इन्फ्लेमेशन लंग्स लाई ऑन द बैक मस्ट, पेशेंट ये कहेगा कि हम पीठ के बल लेटते हैं तो मेरी खांसी में थोड़ा आराम रहता है। ये हो गया एक्वानाइट। और एक और इम्पॉर्टेंट है इसका, पेन हार्ट रीजन, कटिंग, शार्प सडन पेन, चिल आफ्टर, मतलब पेशेंट को ठंडी लगी और हार्ट रीजन में बहुत शार्प पेन हो रहा, या चिल के बाद हो रहा है। फॉर एग्जांपल कंपाउंड फीवर आया, उसको चिलनेस आई, चिलनेस के बाद उसको शार्प स्टिचिंग पेन हो रहा हार्ट रीजन में, और हमने देखा बाकी चीज़ें उसकी एक्वानाइट से मैच कर रही, तो रेमडी एक्वानाइट हो जाएगी। अब अगली रेमडी कौन सी है, स्पॉन्जिया। अब स्पॉन्जिया में हम देखेंगे, स्पॉन्जिया इज़ वन ऑफ मोस्ट रूटीनली प्रेस्क्राइब रेमडीज इन ड्राई कफ एंड इज़ वन ऑफ द डॉक्टर बोइंग हॉशन क्राउड पाउडर्स अलॉन्ग विद एक्वानाइट हेपरसल्फ। तो बोइंग हॉशन जो थे वो क्या करते थे, ब्रायोनिया कह रहे हैं, एक्वानाइट, हेपरसल्फ, स्पॉन्जिया, ये तीन बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ करते थे और चेंज कर करके। क्राउप मेडिसिन की उनकी ऑलमोस्ट ये स्पेसिफिक थी, ठीक है। तो क्राउप में क्या होता है, यही कोराइजा, कफ, ठीक है, ये सारी चीज़ें। स्पॉन्जिया माइंड स्टेट इज ऑफन फ्राइवोलस, इनडिफरेंट एंड केयरलेस टुवर्ड्स एवरीथिंग, लेकिन स्पॉन्जिया में क्या होता है, इनडिफरेंट स्टेट होती है और केयरलेसनेस होती है। एक्वानाइट में वो क्या कहेगा कि बुलाएगा मेरे पास सब आओ, ठीक है, आई विल डाई, हम मर जाएंगे, वो इवन टाइम भी प्रेडिक्ट कर देगा, जो कैंट में लिखा हुआ है कि हमको लगता है कि हम सुबह तक मर जाएंगे या कल रात तक मर जाएंगे, लिखा हुआ है ना कि प्रेडिक्ट्स द टाइम ऑफ डेथ। लेकिन स्पॉन्जिया में इंडिफरेंट है, केयरलेसनेस है, ये चीज़ नहीं मिलेगी। लेकिन इसमें एंग्जाइटी और सफोकेशन बहुत मिलेगा। एक्वानाइट में सफोकेशन उतना नहीं मिलेगा, स्पॉन्जिया में सफोकेशन मिलेगा। और स्पॉन्जिया का एक बहुत पेक्यूलियर है कि स्पॉन्जिया की खांसी जब सुनोगे उसकी आवाज़ ऐसी आएगी, या तो थ्रोट रीजन से या चेस्ट रीजन से, जैसे जब आरी लकड़ी पे चलती है तो आवाज़ कैसे आती है, जो आरी लकड़ी पे जो चलती है आवाज़ जैसी आती, एग्जैक्ट वैसी आवाज़ लंग्स रीजन से या चेस्ट रीजन से आएगी, या जब पेशेंट एक्सपायर करेगा स्पॉन्जिया की खांसी में। ये क्लिनिकल पॉइंट है। ड्राई कफ ऑन फॉलिंग एस्लीप बिफोर मिडनाइट, एक्वानाइट में आफ्टर मिडनाइट तक। इसमें ड्राई कफ क्या है, जैसे ही वो लेट रहा है या सोने जा रहा है, जैसे ही नींद में गया मिडनाइट से पहले उसकी ड्राई कफ आ जाएगी। चेंज ऑफ टेम्परेचर एक्साइट कफ, एम्ब्ल्यूरेशन बाय ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, इंस्पिरेशन वीज ऑन एस्कल्टेशन,
क्लिनिकल टिप, स्पॉन्जिया इज एन इंपॉर्टेंट रेमेडी फॉर स्लीप एपनिया। और स्पॉन्जिया में हमें क्या दिखता है? स्लीप एपनिया। एपनिया का मतलब वही सडन रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी, और कह लो कि लेटने पे अगर हो रहा है तो स्लीप एपनिया। तो स्पॉन्जिया में ये मिलता है, एकोनाइट में ये चीज़ नहीं है। अब हम स्पॉन्जिया में और क्या देखेंगे? पियर्स मटीरिया मेडिका से, लैरिंग्स इज एक्सट्रीमली सेंसिटिव टू टच एंड इवन टर्निंग द हेड विल ब्रिंग ऑन अ सफोकेटिव अटैक। स्पॉन्जिया में एक ये बड़ा पेक्यूलियर सिम्टम है, पेशेंट ये कहेगा कि जैसे हम अपने हेड का मूवमेंट यूँ कर रहे हैं, मेरी खांसी बढ़ जा रही। ठीक है, ये चीज़। जैसे एक ऐसा ही शंकरन सर का केस था, तो उसमें पेशेंट पहले उनको 2-3 बार फेलियर मिला, फिर उन्होंने देखा कि पेशेंट केस टेकिंग देते समय पेशेंट ने 2-3 बार ऊपर देखा, और ऊपर देखा उसकी खांसी बढ़ गई। इन्होंने एक बार ऑब्ज़र्व किया, पेशेंट को गाइड नहीं किया, दूसरी बार ऑब्ज़र्व किया, पेशेंट को गाइड नहीं किया, फिर उन्होंने इनडायरेक्टली पेशेंट से कहा कि तुम ऊपर देखो, डायरेक्टली बोला, पेशेंट ने ऊपर देखा, पेशेंट को खांसी आने लगी। तो इसमें क्या है, उन्होंने लाइकोपोडियम प्रेस्क्राइब किया। अब ये रूब्रिक चेक करना सब लोग, रूब्रिक क्या बनेगा, और लाइकोपोडियम इसमें रेमेडी थी, हमको याद है, और रूब्रिक सब लोग चेक करना। फिर इसमें स्पॉन्जिया इज परहैप्स द मोस्ट फ्रीक्वेंटली इंडिकेटेड रेमेडी इन फॉल्स क्राउप विदाउट फीवर। और फॉल्स क्राउप में जनरली फीवर आता है, तो स्यूडो क्राउप में अगर फीवर नहीं आ रहा तो स्पॉन्जिया इंडिकेटेड होती है। और स्पॉन्जिया में टर्निंग हेड एग्रावेशन है, ध्यान रखना, लेफ्ट या राइट पे उसको दिक्कत हो रही। फिर अगर हम देखें बाकी वही सारे रिपटरी से सिम्टम वही हैं, कफ पैरोक्सिज्मल चेंज ऑफ टेम्परेचर, कफ ड्राई फीवर ड्यूरिंग। फिर हम आते हैं र्यूमैक्स पे। र्यूमैक्स में हमको क्या मिलता है कि र्यूमैक्स का बहुत फेमस क्लिनिकल सिम्टम है कि यहाँ पे टिकलिंग होती है। पेशेंट ये कहेगा कि यहाँ पे ऐसे लगता है कि कुछ खुरच रहा है या कुछ रगड़ रहा है, यहीं से खांसी आती है और ड्राई होती है। तो र्यूमस इज इंडिकेटेड फॉर ड्राई विंटर कफ, ड्राई टीजिंग कफ प्रिवेंट स्लीप। Rheumatoid and spongia come very close. Rheumatoid patient cough as soon as air is felt on nose और mouth. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट ये कहेगा कि जैसे ही मेरे नाक पे, मान के चलो पेशेंट ये कह रहा है कि जैसे हम लेटें और फैन की हवा मेरे नाक पे लगी तो हमको यहाँ पे टिकलिंग होगी, और टिकलिंग के बाद मेरे ड्राई कफ आने लगेगा। र्यूमैक्स में क्या है? एक्सपेक्टोरेशन नहीं, इरिटेटिव कफ है, हमेशा ऐसे करेगा, मतलब यहाँ पे उसको हमेशा कुछ ना कुछ लगेगा, कुछ फंसा हुआ है, और उसको क्लियर करने की कोशिश करेगा। जो यहाँ पे हल्का सा वी बनता है गड्ढा, यहाँ पे, ये र्यूमैक्स का इंडिकेशन है। अब र्यूमैक्स में कीनोट क्या है? रस्टॉक्स लाइक अर्टिकेरिया है और ट्यूबरकुलर मियाज़मा इसका। तो अगर किसी को फॉर एग्जांपल अर्टिकेरिया है रस्टॉक्स की तरह और टिकलिंग कफ है, तो उसका अर्टिकेरिया भी इसी से क्लियर हो जाएगा र्यूमैक्स से, और कफ भी हो जाएगा। और इसका हम देखें, र्यूमैक्स कफ इज़ बेटर बाय क्लोजिंग और कवरिंग द माउथ और हेड, वर्स टचिंग थ्रोट पिट। यहाँ पे टच करने पे, फॉर एग्जांपल पेशेंट कहेगा कि हम कॉलर बंद करते हैं या शर्ट का बटन बंद करते हैं, तो ये जब टच होती है यहाँ पे तो मेरे खांसी एग्रावेट हो जाती। और पेशेंट ये कहेगा कि बेटर कैसे होती है? सर ढक लेते हैं, मुंह ढक लेते हैं। और क्या मिलेगा? Rheumatoid is extremely sensitive to cold air, aggravated when uncovered with concomitant urging to pass stool in morning. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अर्टिकेरिया बेटर बाय वार्म एप्लीकेशन। ये र्यूमैक्स का कितना क्लासिकल सिम्टम है, ये गौर से सुनो कि पेशेंट को खांसी आ रही है, पेशेंट कह रहा है कि जब से मेरी खांसी आ रही है तब से मेरे अर्टिकेरिया हुआ है। फॉर एग्जांपल कोई पेशेंट आया, उसको अर्टिकेरिया है, और केस लेने लगे, और पेशेंट ने बताया कि हमको खांसी भी आ रही है। ठीक है, तो हमने कहा अच्छा और बताइए। पेशेंट ने कहा कि खांसी भी आ रही है, अर्टिकेरिया भी है। हमने और पूछा, पेशेंट ने कहा कि हमने देखा है कि जब से मेरे खांसी और अर्टिकेरिया आ रही, मेरे सुबह उठते ही स्टूल लगता है, और हम 3-4 बार जाते हैं, या लूज स्टूल होता है, सुबह मॉर्निंग डायरिया हो जाता है, या आँख खुलते ही हमको तुरंत जो है टॉयलेट भागना पड़ता है, अर्जिंग होती है। ठीक है, तो ये सुबह स्टूल, मॉर्निंग स्टूल किसके सिमिलर है यहाँ पे? नेट्रम सल्फर। और अर्टिकेरिया एम्ब्यूरेटेड बाय वार्म एप्लीकेशन किसके सिमिलर है? रस्टॉक्स। और टिकलिंग इन थ्रोट ये र्यूमैक्स। तो सल्फर नेट्रम सल्फ का डायरिया इन मॉर्निंग प्लस रस्टॉक्स का अर्टिकेरिया एम्ब्यूरेटेड बाय वार्म एप्लीकेशन प्लस टिकलिंग इन थ्रोट, तीनों कंबाइन कर देंगे, रेमेडी कौन सी होगी? र्यूमैक्स। और साथ में हमको क्या मिल रहा है कि यहाँ नोज़ पे जो है अगर हल्की सी हवा लग रही, पेशेंट कहेगा यहाँ पे हमको
हवा ज़्यादा महसूस हो रही जब से मेरी खांसी आ रही, या माउथ पे लिप्स पे ज़्यादा महसूस हो रही। और हम देखेंगे इन विंटर माई चाइल्ड गेट्स कफ फ्रॉम मॉर्निंग टू सनराइज एंड इवनिंग इट इज़ आफ्टर सनराइज एंड एक्सपोजर टू कोल्ड एयर। पेशेंट ये कहेगा, पेशेंट का गार्जियन ये कहेगा कि विंटर में क्या होता है, मॉर्निंग, ठीक है, मॉर्निंग टू सनराइज एंड इवनिंग इट इज़ आफ्टर सनराइज। सनसेट यहाँ पे ये मिसप्रिंट हो गया। कहने का मतलब ये है कि सुबह सनराइज से लेके मॉर्निंग तक, और फिर शाम को सनसेट से लेके मॉर्निंग तक, और वो भी विंटर में अगर ऐसा हो रहा है, समर की बात नहीं हो रही, विंटर में ऐसा हो रहा है, तो रेमडी कौन सी होगी, र्यूमेक्स। लेकिन साथ में हमको टिकलिंग मिलनी चाहिए। अब आगे अगली रेमडी है हेपर सल्फ। अब हेपर सल्फ, कैल्शियम सल्फाइड, हेपर सल्फ्यूरिस, कैलकेरियम। द जीनियस ऑफ हेपर सल्फ इज ओवर सेंसिटिविटी एट ऑल लेवल। मतलब हेपर सल्फ में हमको एक्सट्रीम ओवर सेंसिटिविटी। इसका मेंटल स्टेट कैसा है, कौन सी रेमडी के सिमिलर है, नाइट्रिक एसिड, मर्कसॉल, ये दो टिपिकल रेमडी जिसके सिमिलर है हेपर सल्फ का मेंटल स्टेट। डिज़ायर टू किल, डिज़ायर टू डू वायलेंस, डिज़ायर टू कट थिंग्स, डिज़ायर टू बर्न थिंग्स, मतलब कोई चीज़ जलाने का मन करेगा। सेट थिंग्स ऑन फायर, ये सारे रूब्रिक है ना, कि अपने कपड़े फाड़ के आग लगा देगा। इस टाइप से मेंटल वायलेंस इसका होगा, और एक्सट्रीमली सेंसिटिव होगा। और हेपर सल्फ की खांसी इतनी सेंसिटिव होगी, पेशेंट ये कहेगा कि अगर हम ब्लैंकेट में लेटे हैं कवर करके, और मेरा अगर हाथ हल्का सा निकल गया, मेरे खांसी बढ़ जाएगी। अगर ब्लैंकेट से हाथ निकल गया, खांसी बढ़ जाएगी। तो सेंसिटिव टू नॉइज़, ऑर्डर, टच, ड्राफ्ट ऑफ एयर, मतलब सारी चीज़ों को लेके सेंसिटिव है, क्योंकि एक्सट्रीमली इरिटेबल रेमडी है, एक्सट्रीमली वायलेंट रेमडी है। तो अगर वायलेंसी है, इरिटेबिलिटी है, तो रिएक्टिव होगा, सेंसिटिव होगा तभी तो। लेकिन ये सेंसिटिविटी प्लांट वाली नहीं है, सेंसिटिविटी डिस्ट्रक्शन मिनरल किंगडम वाली है। और क्योंकि हेपर सल्फ का जो इसका प्रिपरेशन है, कैसे बनी है, ये सल्फ़र को एज अ पर्टिकुलर हाई टेम्परेचर पे एक पर्टिकुलर टाइम के लिए उसको बर्न करके फिर उससे प्रिपेयर करके बनाई गई है। तो इसीलिए हेपर सल्फ में वायलेंसी, डिस्ट्रक्टिवनेस और ये मेंटल लेवल पे कि हमको चीज़ों को जलाने का मन कर रहा है, आग लगाने का मन कर रहा है, ये चीज़ मिलती है, क्योंकि इसका सोर्स वहीं से आया है। और इसके बाद हम देखेंगे कफ फ्रॉम लीस्ट अनकवरिंग। अभी हमने बताया ना लीस्ट अनकवरिंग क्या है, कि पेशेंट ने फॉर एग्जांपल अगर एक उंगली भी बाहर निकाल ली ब्लैंकेट के, पेशेंट को खांसी आ जाएगी। इतना पेक्यूलियर सिम्टम है। अ सिम्टम कॉम्प्लेक्स ऑन विच हेपर सल्फ कैन बी प्रेस्क्राइब इट, लूज कफ वर्स इन विंटर, ड्राई कोल्ड स्पेशली विद स्प्लिंटर लाइक पेन इन थ्रोट, विद गुड एपेटाइट, द माइंड इज नो लेस टची देन द बॉडी। और हेपर सल्फ में नाइट्रिक एसिड तो मेंटल लेवल पे हेपर सल्फ के सिमिलर है ही है, और हेपर सल्फ का एक और सिम्टम नाइट्रिक एसिड के बहुत सिमिलर है। वो क्या है कि हेपर सल्फ में लगेगा गले में कोई कांटा फंसा हुआ है। र्यूमेक्स में कांटा नहीं था, र्यूमेक्स में लग रहा था कोई चीज़ खुरच रही है। हेपर सल्फ में लगेगा, नाइट्रिक एसिड में लगेगा, लेक्सिस में लगेगा कि यहाँ पे फिशबोन या कोई स्प्लिंटर या कोई नीडल या कोई कांटा फंसा हुआ है। और ड्राई कफ होगा, एग्रावेटेड इन कोल्ड, ड्राई विंटर, ठीक है। और मेंटल स्टेट बता दिया कैसा है, डिस्ट्रक्टिव है, वायलेंस है, एक्सट्रीमली इरिटेबल है, एंग्री है। क्रोनिक होर्सनेस ऑफ सिंगर्स यहाँ पे भी इंडिकेट होती है। यहाँ पे और कौन सी है, कॉस्टिकम, साइलेशियन, और मेटेलिकम कह रहे, अर्जेंटम मेटेलिकम। क्रोनिक होर्सनेस ऑफ सिंगर, मतलब किसी का प्रोफेशन है सिंगिंग का, या किसी का प्रोफेशन है टीचिंग का, बहुत ज़्यादा डेली लेक्चर देना, ओवर यूज़ ऑफ वॉइस हो गया। यहाँ सिंगर्स का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि सिंगर, मतलब ओवर एक्सर्शन ऑफ वॉइस की वजह से क्रोनिक होर्सनेस है, तो हेपर सल्फ वहाँ पे इंडिकेट होगी। लेकिन हमको क्या है, वहाँ पे क्रोनिक होर्सनेस है तो हमको एक्यूट प्रेस्क्रिप्शन नहीं करना, वहाँ पे हमें कॉन्स्टिट्यूशनल प्रेस्क्रिप्शन करना, वहाँ पे मेंटल स्टेट मैच होना कंपलसरी है। और हमको क्या मिलेगा, हेपर सल्फ में खांसी के साथ एपेटाइट गुड होगा। ये भी बहुत पेक्यूलियर है। खांसी के साथ जनरली अगर किसी को खांसी आ रही है, या कोई भी अगर कॉमन एलिमेंट है, फीवर है, कफ है, कोराइजा है, डायरिया है, तो भूख कम हो जाती है। लेकिन हेपर सल्फ में क्या है कि खांसी के साथ एपेटाइट इंक्रीज हो जाएगा। और साथ में जो हमने बताया इसका कफ का इंडिकेशन, एक्सपेक्टोरेशन थिक येलो होगा, कफ वर्स इवनिंग टिल मिडनाइट। जितनी भी सिफिलिटिक रेमेडी होती हैं उनका एग्रावेशन जनरली मिडनाइट में होता है या नाइट में होता है, ठीक है। और हेपर सल्फ में क्या है कि अगर मान के चलो
अभी हमको ध्यान है, अगर मान के चलो हेपर सल्फ में खांसी आ रही पेशेंट को और लग रहा है हेपर सल्फ है, एक और इसका बहुत पेक्यूलियर सिम्टम है, कफ के साथ ब्रेथलेसनेस और पेशेंट इरेक्ट बैठा है और पेशेंट ये बोल रहा है कि अगर हम इरेक्ट बैठे हैं हमको ब्रेथलेसनेस हो रही और खांसी आ रही, और अगर हम हेड यूँ बेंड कर रहे हैं पीछे की साइड, मेरा कफ और ब्रेथलेसनेस डिस्निया दोनों एम्ब्लियोरेट हो जा रहे हैं। ये बहुत पेक्यूलियर है, मतलब खांसी के साथ डिस्निया है और पीछे हेड बेंड करने पे उसको डिस्निया में एम्ब्ल्यूरेशन हो रहा है, खांसी में भी एम्ब्ल्यूरेशन हो रहा है। अब ये भी ऑब्जर्वेशन वाली बात है, और ये इसीलिए एक एक चीज़ पूछनी चाहिए, क्या पता ये पेशेंट ना बता पाए। और फॉर एग्जांपल कोई हेपर सल्फ का केस है और इसी सिम्टम पे रेमेडी प्रेस्क्राइब होनी थी, लेकिन पेशेंट ने ये सिम्टम नहीं बताया, तो तुम प्रेस्क्राइब नहीं कर पाओगे। ये चीज़ ओवर सेंसिटिव बेटर बाय वार्म, एक्सट्रीमली चिली रेमेडी, एक्सट्रीमली चिली। ये भी हमने देखा है कि जो वॉयलेंट रेमेडीज़ होती हैं वो ज़्यादातर चिली होती हैं, जो एंग्री इरिटेबल रेमेडीज़ होती हैं ज़्यादातर चिली होती हैं। तो ओवर सेंसिटिव है, बेटर बाय वार्मथ है, इंक्रीज एपेटाइट विद कोराइजा, ये इंपॉर्टेंट है, कोराइजा के साथ एपेटाइट इंक्रीज है, क्राउक के साथ एपेटाइट इंक्रीज है, कफ के साथ एपेटाइट इंक्रीज है, डिज़ायर स्पाइसी फूड एंड स्टिमुलेंट। यहाँ पे किसके सिमिलर है, ये चीज़ किसके सिमिलर लग रही है? अगर इंक्रीज एपेटाइट छोड़ दोगे, ओवर सेंसिटिव, बेटर बाय वार्म, डिज़ायर स्पाइसी फूड एंड स्टिमुलेंट, नक्स वोमिका और मेंटल स्टेट। फिर उसके बाद कफ पैरोक्सिज्मल, कोल्ड एज फ्रॉम टेकिंग विथ सेंसिटिवनेस ऑफ नर्वस सिस्टम एज सुन एज स्लाइटेस्ट पोर्शन ऑफ बॉडी बिकम्स कोल्ड। तो पेशेंट ये कहेगा कि मान के चलो मेरी बॉडी कवर थी और हमने देखा, ये ध्यान दिया कि जैसे ही मेरा हाथ बाहर गया या हमने जैसे ही अपना मुंह ब्लैंकेट के बाहर निकाला, मेरे खांसी बढ़ गई। क्यों? टेम्परेचर चेंज हुआ। मान के चलो रूम का टेम्परेचर ब्लैंकेट से कम ही होगा, तो क्या होगा? कफ एग्रावेट होगी। अब अगली रेमेडी है ब्रोमियम। ये निगलेक्टेड रेमेडी है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है कफ और क्राउक की। इसका इंडिकेशन भी बहुत ईजी है। Bromium is one of the main remedy in today's time, especially with all the prevalent air pollution in India and other countries. With worsening air quality index, very often bromium comes out to be the remedy of choice with other symptoms matching. ब्रोमियम में क्या है? हॉट डेज कोल्ड नाइट, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर पेशेंट बहुत कह लो कि ओवर हीटेड कंडीशन से आके सडनली ठंडा पानी पी ले, तो ब्रोमियम रेमेडी होगी। यहाँ पे और भी रेमेडीज़ हैं जनरली, तो ब्रोमियम का ये इंडिकेशन है। ड्राई कफ फ्रॉम बीन ओवर हीटेड, चेंज ऑफ वेदर फ्रॉम कोल्ड टू वार्म। कोल्ड टू वार्म से चेंज वेदर हो रहा है, वार्म टू कोल्ड नहीं, गलत हमने बता दिया था। कोल्ड टू वार्म मतलब ये मान के चलो कि मार्च से अगर हम मई में जा रहे हैं, मार्च में क्या है, मौसम थोड़ा ठंडा है, मई में हम आए तो क्या है, मौसम गर्म हो रहा है, तो यहाँ पे इंडिकेट होती है स्प्रिंग सीजन में। यहाँ पे और कौन सी रेमेडी है? ऑटम सीजन में। यहाँ पे और रेमेडी कौन सी है? ब्रायोनिया है, और कौन सी है? डल्का मारा होगी, रस्टॉक्स भी है, ठीक है, ये इंडिकेटेड रेमेडी। अस्थमा आफ्टर कफ, ये इंपॉर्टेंट है। अस्थमा आफ्टर कफ, कफ आफ्टर वायरल फीवर सबसाइड, ये भी इंपॉर्टेंट है। फीवर जो आजकल प्रेवलेंट है, फीवर हुआ, पेशेंट ने पैरासीटामॉल ले ली, उसके बाद खांसी आ गया, भाई कुछ दिन पहले तक सिम्टम था एक पेशेंट में, तो क्या होता है कि वायरल फीवर या फीवर होने के बाद कफ आ गया। डस्ट एलर्जीज, ब्रोमियम का पेशेंट एक्यूट कंडीशन में हॉट होगा, हमेशा ध्यान रखना, हॉट रेमेडी। लेफ्ट साइडेड कंप्लेन है, स्टिचिंग सेंसेशन एग्रावेटेड बाय टच, वेरी सेंसिटिव, एक्शन ऑन ग्लैंड, टॉन्सिल, थ्रोट, ब्रेस्ट, टेस्टिस, थायराइड। ग्लैंड पे ब्रोमियम का बहुत अच्छा एक्शन है, और इसका ग्लैंड में एक्शन जो है वो क्या है? स्टोनी हार्डनेस विदाउट पेन। स्टोनी हार्डनेस है लेकिन पेनलेस है, यहाँ पे ब्रोमियम का एक्शन ग्लैंड पे क्लियर कट दिखता है। और साथ में अगर इसके कॉन्कोमिटेंट, फॉर एग्जांपल कोई पेशेंट ये कहे कि जब से मेरे खांसी आ रही है हमने देखा कि मेरे पैरोटिड ग्लैंड में स्वेलिंग आ गई, या फॉर एग्जांपल कोई पेशेंट आए पैरोटिड ग्लैंड एनलार्जमेंट लेके, या पैरोटाइटिस हो गया, इन्फ्लेमेशन पैरोटिड ग्लैंड हो गया, ठीक है, साथ में कफ है, और देखा पैरोटिड ग्लैंड काफ़ी बड़ा हुआ है और हार्ड हो गया, और टच करने पे कोई पेन नहीं है, और हमको मिल जाए कि लेफ्ट साइड का पैरोटिड ग्लैंड एनलार्ज है, और पेशेंट प्रेजेंट में हॉट है, और वेदर कौन सा है? मई वाला, ठंडे से गर्म वाला, रेमेडी कौन सी हो जाएगी? ब्रोमियम। और चिल्ड्रन कैसा होगा? क्लिंगिंग होगा, डिजायर टू बी हेल्ड, ब्रोमियम कैसा चिल्ड्रन होगा? तो ये ब्रोमियम हो गए। बोगर कैरेक्टरिस्टिक है, वर्स फ्रॉम वार्म डैमनेस, ओवर हीटिंग, वार्म रूम। वार्म
डैम्पनेस से वर्स है। एक होती है कोल्ड डैम्पनेस, एक होती है वार्म डैम्पनेस। मतलब डैम्पनेस है, नमी है, लेकिन गर्म है, ठीक है, ये चीज़ है। जैसे अभी जो नमी वाला मौसम है ये कोल्ड वाला नमी है। अभी कुछ दिन पहले जो जुलाई वाली नमी थी वो कौन सी थी? वार्म डैम्पनेस वाली थी। तो वही तो मौसम था कि मार्च से मई में आए, मई जुलाई, जून जुलाई हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या है? वार्म डैम्पनेस है, मतलब जब बारिश होती, बारिश के बाद अचानक से धूप निकल जाए, उस कंडीशन में क्या होता है? ह्यूमिडिटी इंक्रीज हो गई और टेम्परेचर भी इंक्रीज हो गया। सडन कोल्ड से क्या हुआ? हॉट हुआ, और पेशेंट ने मान के चलो उसी टाइम में ठंडा पानी वगैरह पी लिया, एक्सपोजर हो गया उससे, तो ब्रोमियम इंडिकेट हो जाएगी। और ब्रोमियम में क्या है कि गहरी सांस लेने की कोशिश करेगा और जब लेगा तो खांसी आ जाएगी। और वर्स चिल्ड वाइल्ड हॉट, मतलब जब वो बॉडी उसकी गर्म रहेगी उस टाइम अगर मान के चलो कि उसने कोई चीज़, वही बात आ गई कि मान के चलो उसने ठंडा पानी पी लिया, तो उसका एलिमेंट्स वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। ये ब्रोमियम का इंडिकेशन है। अब हम आते हैं क्यूप्रम पे। क्यूप्रम में क्या है? जीनियस ऑफ क्यूप्रम इज स्पाज एंड वॉयलेंस। क्यूप्रम हैज़ लॉन्ग लास्टिंग एंड सफोकेटिव कफ। क्यूप्रम में हमको हमेशा ध्यान रखना है, ब्लूनेस ज़रूर मिलती है। पेशेंट इज ब्लू एंड स्टिफ, वॉमिट्स आउट फूड, मच बेटर आफ्टर ड्रिंकिंग समथिंग कोल्ड। ये इंपॉर्टेंट है। कॉस्टिकम यहाँ पे सिमिलर हमको ध्यान रखनी। कॉस्टिकम में क्या है? एम्लियोरेशन बाय कोल्ड वाटर या कोल्ड ड्रिंक्स। खांसी आ रही, ठंडा पानी पीने से आराम मिल रहा है। यहाँ पे किसके सिमिलर है? क्यूप्रम। क्यूप्रम किसके सिमिलर है? कॉस्टिकम के। और साथ में हमको क्या मिल रहा है? साथ में हमको वॉयलेंट क्रैम्प्स मिल रहे हैं। मान के चलो पेशेंट ये कह रहा है कि मेरे खांसी जब से आ रही, पेट में क्रैम्प्स बहुत ज़्यादा हो रहा है, और हल्का हमने देखा कि पेशेंट का अपीयरेंस भी ब्लूइश हो गया। ये चीज़ क्यूप्रम में। और क्यूप्रम इम्पॉर्टेंट रेमेडी कब हो जाएगी? अगर कोई पेशेंट है, स्पेशली चिल्ड्रन, उसको स्किन इरप्शन हुआ है पास्ट में, एलोपैथिक ट्रीटमेंट चला, या कोई पॉली होम्योपैथ उसने जो है सप्रेस कर दिया, और सप्रेस करने के बाद क्या हुआ? पेशेंट को खांसी आने लगा। अब ये कैसे पता चलेगा? पास्ट हिस्ट्री जब हम लोग लेते हैं, और इसीलिए वो लेना कंपलसरी होता है। तो अगर उसके बाद सप्रेस स्किन इरप्शन के बाद अगर खांसी आ रही है, और खांसी का कैरेक्टर यही है, साथ में ब्लूनेस है और एम्लियोरेटेड बाय कोल्ड वाटर, ये मिलाना है। अगर फॉर एग्जांपल हम ये देख रहे हैं स्किन इरप्शन सप्रेस हुआ, उसके बाद खांसी आ रही, इसमें रेमडीज़ बहुत होंगी। कफ इरप्शन सप्रेस्ड आफ्टर, बहुत सी रेमडी होंगी। लेकिन अगर कफ आ रहा है इरप्शन सप्रेस होने के बाद, और साथ में अगर हम इसमें एक चीज़ और जोड़ देंगे, क्या है? कोल्ड वाटर एम्लियोरेशन, तो इसमें शायद बहुत कम रेमडीज़ होंगी। और अगर हम ब्लूनेस भी जोड़ दें तब तो शायद सिर्फ क्यूप्रम ही बचेगी। तो ये इसका इंडिकेशन है। और क्यूप्रम का क्या है? कफ मिडनाइट से 3 AM तक एग्रावेट करता है। काली का क्या कब होता है? काली का कब होता है? काली का 2 से 5 होता है। इसका मिडनाइट टू 3 AM होगा। और हमको क्या मिलेगा? चाइल्ड इज इरिटेबल ड्यूरिंग कफ, किक्स, बाइट एंड स्पिट्स एट एवरीवन। और चाइल्ड बहुत ज़्यादा इरिटेबल होता है कफ के टाइम, क्योंकि जो क्यूप्रम का कॉन्स्टिट्यूशन है वो वायलेंस है, काफ़ी वायलेंट होता है, और क्या करता है? बाइट करेगा, किक करेगा, ठीक है, इस टाइप से होगा। क्योंकि क्यूप्रम में क्या है? अभी जब हम रो 4 में पहुँचेंगे हम लोग, तो उसमें क्या है? सिक्योरिटी जा रही है, तो उसको बचाने के लिए वो अटैकिंग नेचर पे आ जाता है। और क्यूप्रम में क्या है? मेटेलिक टेस्ट होगा माउथ में, ये इंपॉर्टेंट है। एग्रावेशन ड्यूरिंग न्यू मून, ये इंपॉर्टेंट है। एग्रावेशन ड्यूरिंग न्यू मून, मेटेलिक टेस्ट, क्रैम्प्स विद कोल्डनेस, ये क्यूप्रम आर्स में भी हम लोग ने पढ़ा था, अभी जब एब्डोमिनल कोलिक में पढ़ा था। क्रैम्प्स के साथ क्या था? कोल्डनेस था। तो क्रैम्प्स विद कोल्डनेस, हिस्ट्री ऑफ स्किन इरप्शन सप्रेस्ड, बस इतना रखना।